عزیز فاطمه سلام. سلام علی آقا. سلام بابا جان. بعضی وقتا دل کندن از این سری چیزای خوب باعث میشه یه سری چیزای بهتر به دست بیاری. من از تو مامان دل کندم تا بتونم نوکری از زینب به دست بیارم. بسم الله الرحمن الرحیم. مدافع حرم محسن حججی کے حالات زندگی کے بارے میں کتاب سربلند، جس کے مصنف محمد علی جعفری اور ناشر الولایہ پبلیکیشن اسلام آباد ہیں. شہید محسن حججی کے بارے میں رہبر معظم آیت اللہ امام سید علی خامنائی حفظ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ خداوند تعالی نے عزیز محسن کی جد و جہد کی بدولت ایرانی قوم کو باعزت اور سربلند کیا ہے، اور اسے جوان انقلابی نسل کی علامت اور اسلامی انقلاب کا جاری معجزہ قرار دیا ہے. جنرل قاسم سلیمانی نے یہ کتاب پڑھنے کے بعد اس تحریر کے ہمراہ یہ کتاب اپنی بیٹی کو دی. سلام ہو حججی پر جو حجت بن گیا. کس طرح زندگی گزارنے اور کس طرح رخصت ہونے پر قربان جاؤں اس گلے پر جو امام حسین علیہ السلام کے گلے کی طرح کاٹا گیا، اور سلام ہو اس سر پر کہ جس کی دفنگاہ شہداء کے مولا کے سر کی طرح نامعلوم اور عرش پر لے جایا گیا. میری بیٹی، انہیں اپنا رول ماڈل بنائیں، اور ان کے اہم ترین خوشی پاک دامنی اور حجاب ہے. شہید محسن حججی کے والد فرماتے ہیں کہ کتاب میں موجود شہید کے خاندان کے افراد، دوستوں اور خود شہید کی اپنی سچی یادداشتوں کو دیکھتے ہوئے مجھے امید ہے کہ جس طرح اس شہید کے خون نے انقلاب اسلامی میں ایک نئی لہر دوڑا دی، بالکل اسی طرح یہ یادداشتیں بھی اسلامی انقلاب کے راہ میں، جو دراصل ولایت اور امامت ہی کا راستہ ہے، نئی نسل کے لیے مشعل راہ ثابت ہوگی. شہید کاظمی انسٹیٹیوٹ کی طرف سے انتساب میں اس فرماتے ہیں کہ اس گمنام کمانڈر کے نام، جس کے دل میں شہادت کی خواہش مؤذن تھی اور جس کے نام کی برکت سے ہم سب کو ایک جگہ جمع کیا. پہلا باب، سید یاسر حسینی. ایک دن میرے من میں آیا اپنی بہن سے جا ملے. اس کے گھر کے باہر مجھے ایک داڑھی دار عزت ماب لڑکا نظر آیا. میں نے موٹر سائیکل کھڑے کی اور آگے بڑھا. ایسے میں میری بہن بھی آ گئی اور اسے میرا تعارف کرایا. ہماری سلام دعا ہوئی. لڑکے کے بعد اس کے امی ابو گھر سے نکل آئے اور چلے گئے. میرے من میں خواہ مخواہ کا تجسس انگڑانے لگ گیا کہ کون ہے بھائی. زہرا کا ہاتھ مانگنے آئے تھے یہ لڑکا اور زہرا. بات سمجھ میں نہیں آئی. نہ تن و من تھا، نہ خوبصورتی تھی، نہ کوئی سٹائل. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری بھانجی ہاں کر دے گی. زہرا اس سے کہیں بہتر تھی. مجھے تو رشتہ محض حماقت پر مبنی لگتا تھا. دن گزرتے گئے اور ان کے نکاح کی رات آ گئی. معلوم ہوا اسے تو ناچ گانا بالکل بھی پسند نہیں، اچھا نہیں لگتا، گوشہ نشین ہے. میں نے من ہی من میں کہا، میرا گانا نکاح لگتا ہے. اسے اتنا بھی نہیں آتا کہ نوجوانوں کی محفل میں آ کر ہمارے ساتھ ہی بیٹھ جائیں. آہستہ آہستہ مختلف ملاقاتوں میں لگا کہ نہیں یار، لڑکا اتنا بھی برا نہیں ہے. گپے مارنا اور ہنسنا ہنسانا جانتا ہے. لیکن ادھر میں اور میری بیوی اپنی بہن کے گھر میں داخل ہوئے. ادھر سے اس نے سر جھکایا، ایک رکھی سلام دعا کی اور کھسک لیا. مجھے بہت برا لگا. بھائی یہ کیا بات ہوئی، مہمان بھی کوئی چیز ہوتی ہے، چھوٹے بڑے کی تمیز نہیں ہے، یہ کیا ڈرامے بازی ہے. پھر ایک دن میری بہن نے مجھے فون کر کے کہا، بھائی جان آپ جب تشریف لائیں سر آنکھوں پر، لیکن اگلی بار ہمارے گھر آئیں تو اپنی بیوی سے کہہ دیں کہ چادر اوڑھ لیں، آغا محسن کو اذیت ہوتی ہے. میں نے بھی کہا جی ضرور، اور اتنا کہہ کر فون رکھ دیا. میں نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ آئندہ اپنی بہن کے گھر قدم نہیں رکھوں گا. چند دن گزر گئے، مجھ سے رہا نہیں گیا. میں نے اپنی بیوی سے کہا، بیگم میں اپنے بیگ میں ایک چادر بھی رکھ لینا تاکہ وہاں پہنچ کر پہن لوں کہ ان کے دلہے راجہ پر گراں نہ گزرے. اس نے پھر
सर उठाकर हमें नहीं देखा, न हम से अच्छी तरह बात की। ताहम इस दफ़ा भागा नहीं बैठा रहा। हमने कुछ देर बातें की लेकिन दोस्त नहीं बन सके। मिट्टी की एक तस्बीह हमेशा हाथ में रहती थी। मैंने पूछा, मोहसिन साहब बार बार तस्बीह घुमाते हुए ज़ेरे लब क्या वर्त पढ़ रहे हैं? मैंने सोचा मेरे हाथ में होती तो इन 33 दानों को एक मिनट में घुमाकर ख़त्म करता। 100 दाने थोड़ी देर में कितनी देर से लगा हुआ है उन पर। मैं ज़मीन के लिए वर्त पढ़ रहा हूँ, ये सोचकर कि हैरत से मेरी आंखें निकल बाहर आई, उसने अपनी बात जारी रखी। हम इस ज़मीन पर सोते हैं, उस पर चलते हैं, क्या हमें इसका शुक्र अदा नहीं करना चाहिए? मैंने मन ही मन में उसका मजाक उड़ा लिया। खुदा का खौफ करो भाई, ज़मीन के लिए वर्त पढ़ना, ये क्या बात हुई भला, ये कैसी मनगढ़ंत बातें हैं। वो बिल्कुल भी मेरी बात समझ में नहीं आया था। नौरोज़ ईद पर जहरा के साथ हमारे घर आया, फौरन पलटा और कमरे के एक कोने में खड़े औरत के मुजस्मे पर एतराज़ करते हुए कहने लगा, मामू जान अगर बुरा ना लगे तो इस मुजस्मे को हटाकर उसकी जगह शहीद काजमी की तस्वीर लगा दें। मैंने सर हिलाया कि अच्छा देखते हैं, लेकिन मन ही मन में कहा, भाई ये अपनी उन सिपाह पासदारान वाले दिखाओं से कुछ ज़्यादा ही गैर काबिल तहम्मुल है। गोया उसने मेरी आंखों में मेरी दिल की बात पढ़ ली। एक कड़वी मुस्कराहट के साथ कहा, इंशाल्लाह आप इसे बदल देंगे। मैं कई दिन तक इस सोच में था कि आखिर शहीद काजमी ही की तस्वीर क्यों, इमाम खुमैनी के क्यों नहीं, मशहद या करबला के क्यों नहीं। आखिर एक रोज़ मैंने ये बात उनसे पूछ ली। कहने लगा, शहीद की तस्वीर आपकी आंखों के सामने रहेगी तो आप को उससे ला जाएगी और आप उसके सामने हर तरह का काम नहीं कर सकेंगे, लेकिन हमारे पास ऐसी कोई तस्वीर नहीं, अब क्या करें। कोई बात नहीं, मुझ पर उदार समझें, मैं खुद ले आऊँगा आपके लिए। चंद दिन बाद मेरे लिए एक छोटी सी फ्रेम शुदा तस्वीर भेजी। मैंने उस तस्वीर को कमरे के एक कोने में रखा ठीक अपनी आंखों के सामने, लेकिन ना तो मुझे इससे शर्म महसूस हुई न मुझ में कोई बदलाव आया। मैं अपनी बहन के घर गया, वहाँ मोहसिन सोफे पे बैठा हुआ था, मुझे देखते ही सीधा खड़ा हो गया। जैसे ही बैठा मेरा भांजा अंदर दाखिल हुआ, दोबारा सीधा खड़ा हो गया, इस आधे फिट के लड़के से हाथ मिलाया। मैंने कहा, बच्चे के लिए खड़े नहीं होते, ज़रूरत नहीं, बैठे रहो, आराम से बोला, सादात का एहतराम वाजिब है। भाई मैं क्या बताऊँ, ये सुनकर मेरी क्या हालत हुई, जैसे किसी ने मेरे सर पर हथौड़ा मार दिया हो। मैं शर्म से पानी पानी हो गया, उसके इसी एक जुमले ने मुझे हिला कर रख दिया। शर्म से आधे घंटे तक मेरा सर झुका रहा। पूछा, मामू जान क्या हुआ, क्या सोच रहे हो? मैं उसके सवाल से कतरा कर गुजर गया, कमरे से बाहर जाकर सिगरेट चलाने लगा। उस दिन मैंने उसे मज़ीद परेशान नहीं किया, अपना मोबाइल सिम बदल दिया ताकि मेरा नंबर ही किसी के पास ना रहे। नमाज की तरफ तवज्जो देने लगा, मेरा पूरा हुलिया बदल गया, जीन्स की जगह सादा कपड़े के पैंट पहनना, शर्ट बाहर निकली होती और उस पर सब्ज़ रंग का मफलर गर्दन के गिर्द लपेटे रखता था। वो देखकर बहुत खुश हुआ और कहने लगा, मामू जान आपने तो पूरी डेकोरेशन बदल दी। मैं बोला, कहीं न कहीं से तो शुरू करना ही था, आग लगना ज़रूरी था, चिंगारी आपने लगा ली, इसके बाद हमारी मुलाकातों का सिलसिला बढ़ने लगा। साथ इस्फहान गए, पूछा, तख्त फौलाद चले? मुझे पता नहीं था वहाँ क्या है, पहली बार मालूम हुआ इस्फहानी शहदा का कब्रिस्तान है, वह हमें शहीद काजमी की कब्र पर ले गया। मेरी बीवी का रंग ढंग और लिबास पहले की तरह था, लेकिन मैं बदल चुका था। मैंने पहले तो शहीद काजमी के बारे में कुछ बातें बताई और फिर हम मैदान इमाम चले गए। इत्तेफाक से जुम्मा था, पूछा, जुम्मे की नमाज़ पढ़ने चले? मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि जुम्मे की नमाज़ की कितनी रकात होती है और इसे पढ़ा कैसे जाता है,
लेकिन मेरी बीवी जिसने मेकअप किया हुआ था वो वज़ू की जगह वजह से उसे धोना नहीं चाहती थी। बहाने करने लगी। मोहसिन ने भी ज़्यादा इसरार नहीं किया और हम घर लौट आए। एक बार मैंने उसे साफ अल्फाज में बता दिया, तुम अच्छी तरह जानते हो कि मेरा सिर्फ ज़ाहरी हुलिया बदला है, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि मैं ख़ुद भी बदल लूँ और मेरी बीवी भी। बहरहाल पहला कदम उठा लिया, जुम्मे की नमाज। मैं काफिर नहीं था लेकिन अपने तरीक़े से पढ़ता था। एक दिन नमाज पढ़ी, 6 दिन कज़ा की। या अगर कभी किसी ग्रोह में सब नमाज पढ़ने खड़े हो जाते तो मैं भी मजबूरन लाइन में लग जाता। मैं गाड़ी में से उसे लेने जाता और फिर दोनों मस्जिद चले जाते। उसकी नमाज काफ़ी तवील होती थी। मैंने कहा, नमाज जाफर तैयार पढ़ते हो? बोला, मैं किसी की कज़ा नमाजें भी पढ़ता हूँ। बाद में मुझे मालूम हुआ वो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए नमाज पढ़ता था। मैंने आहिस्ता आहिस्ता गुलजार शहदा जाना भी शुरू कर दिया। मैं भी मोहसिन की कैफियत का तजुर्बा करना था, वो ख़ास कैफियत जो उसे शहदा की कब्रों की ज़ियारत करके नसीब होती थी। मैं वक्त बवक्त जाने लगा, यहाँ तक कि आधी रात को भी। मेरी सास को फिक्र होने लगी, तुम जो इस कदर ज़्यादा कब्रिस्तान जाते हो, कहीं तुम पर किसी भूत या परियत का असर साया ना हो पड़ जाए। मैं तफरीह के लिए भी गुलजार शहदा के करीब वाले पार्क का इंतखाब करता ताकि रास्ते में एक बार गुलजार शहदा भी जा सकूं। मोहसिन कभी कभी मुझे शहीद अली रज़ा की कब्र पर ले जाता, मैं भी उसके पास बैठ जाता और फिर देर तक हमारी बातें होती। ये सारे वाक़यात मुहर्रम के करीब पेश आए। मैंने करबला जाने का फ़ैसला किया। पहले अशरे में करबला गया और वापस आ गया। मैंने सचमुच सारे बुरे काम छोड़ दिए। हर दिन मुझे ज़िंदगी और मीठी और प्यारी लगने लगी। घर में भी मेरे और मेरी बीवी के आपस के झगड़े ख़त्म हो गए और सबसे बढ़कर ये कि मेरी अंदरूनी हालत और दिली कैफियत सुधरने लगी। मेरी बीवी सब कुछ अपनी आंखों से देख रही थी। वो देख रही थी कि अब 24 घंटे मोबाइल मेरे हाथ में नहीं होता, मुझे मशकूक काले नहीं आती, मोटरसाइकिल पर बैठे वक्त मेरा सर पंखे की तरह इधर उधर नहीं घूमता। मैं उसकी बातों और ज़रूरियात पर तवज्जो देने लगा हूँ। यही सब था जिसने उसे आकर ये कहने पर मजबूर किया कि आज से मैं भी चादर ओढ़ूंगी। अब मैं देखता था कि वही मोहसिन जो कल तक मेरी बीवी को देखकर सिर्फ एक बेरमक सलाम करके निकल लेता, अब खड़े होकर उससे रूबरू सलाम दुआ करता है। अब हम बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे, इसीलिए मैंने बड़ी बेतकल्लुफ़ी से कहा, मुझे अपने सैयद के बारे में कुछ बताओ, बहुत दम भरते हो ना उसका। सच कहूँ तो शुरू शुरू से मैं उसे देखते ही हैं रहबर के बारे में बुरा भला कहना शुरू कर देता। वो भी सर झुकाए रहता और एक लफ्ज़ मुँह से ना निकालता। उस रोज़ बोला, ये बातें कहने वाले नहीं, उसे जानने के लिए आपको ख़ुद को उनके रास्ते पर चलाना होगा। मेरी आंखों में आंखें डाल कर कहने लगा, अगर मैंने आपको रहबर के सामने न बिठाया तो मेरा नाम मोहसिन नहीं। मोहसिन पहली बार शाम से लौटा तो मैंने पूछा, तुम्हें जिस चीज़ की तलाश थी वो मिल गई क्या? कहने कहा, नहीं, मुझ पर कुछ कमी रह गई थी। दोबारा जाने के लिए बहुत बेचैन था। उसके उन कामों से मुझे भी शौक होने लगा। मैंने हर मुमकिन रास्ता अपनाया कि किसी तरह मुदाफ़े हरम के हमरा हो सकूं। मैंने फातिहीन ग्रुप के तवसुत से अपना नाम लिखवाया। जैसे ही उसे मालूम हुआ आकर कहने लगा कि मेरी भी सिफारिश करा दें, मैं भी आना चाहता हूं। पता नहीं क्यों एक दिन ऐलान हुआ और ये ग्रोह ख़त्म किया गया। उस भाग दौड़ में 1.5 साल लग गए। फिर एक दिन मेरी बहन ने मुझे बताया कि वह दोबारा शाम जा रहा है। मैंने उसे मैसेज भेजा, सुना है दोबारा शाम जा रहे हो, बड़ी सआदत है, दुआओं में याद रखना। उसने लिखा, दुआ करो मैं सुरखरू हो जाऊँ। मैंने लिखा, भाई शाम तो मुझे तुम्हें ले जाना था और अब देखो तुम मुझसे पहले जा रहे हो। जवाब आया, वो ख़रीदना चाहें तो ख़रीद लेते हैं। मैं हमेशा उसके घर वालों से उसकी खैरियत मालूम करता था कि फ़ोन करता है या नहीं, खैरियत से हैं, कब वापस आ रहा है। पिछली दफ़ा के बरक्स इस बार मुझे उसकी बहुत फिक्र होने लगी। सुबह 9 बजे के करीब मेरी बहन ने फ़ोन किया। मुझे सिर्फ रोने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। हमारी एक बूढ़ी नानी थी,
पहले मुझे लगा उनका वफात हो गया है। मैं बार बार कह रहा था आखिर हुआ क्या है, वो सिर्फ रो रही थी। मेरी मदद को आओ, मेरी कमर टूट गई। मैंने गुस्से से कहा आखिर बताओगी भी क्या हुआ है। उसने रुक रुक कर कहा दाइशों ने मेरे मोहसिन को गिरफ़्तार कर लिया है। मेरी टांगें कांपने लगी, मैं ज़मीन पर ढेर हो गया। मेरा सर चकनाने लगा, जैसे तैसे करके मैं उनके घर पहुंच गया। मेरी बहन का फ़ोन आया, सब काम छोड़कर फौरन चले आओ। मेरी सांसें थम गई, फौरन तैयार होकर उनके घर पहुंच गया। वहीं दरवाजे पर मुझे कहा हम रहबर से मिलने जा रहे हैं, हमने सोचा तुमको भी साथ ले चलें। मैंने दिल ही दिल में कहा यकीनन लोहे की बाड़ों के पीछे से उन्हें देखना पड़ेगा। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि मैं अपनी नमाज उनकी इमामत में पढ़ूंगा, वो भी बाड़ों के पीछे से नहीं बल्कि 1.5 मीटर की दूरी से। उससे बढ़कर आबरू क्या हो सकती है कि तुम अपने रहबर का मजरूह हाथों में लेकर उसे चूमो और अपने दूसरे हाथ तुम्हारे हाथ दबा के कहें मालिक तुम्हारी आकबत संवार दे। मैंने उसी वक्त मोहसिन से कहा तुमने वादा किया था और आज अपना वादा निभाया है, मैं भी बदल गया हूँ और मुझ पर भी अपनी तवज्जो कायम रखना कि कहीं दोबारा बदल ना जाऊँ।